ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा हलक में, सीने में इंतहाई ज़्यादा जलन होती है और हम इसको कह सकते हैं जी जलनदार खांसी। ये जो गर्मी वाली होती है जो जलनदार खांसी होती है। अब तीनों खांसी, तीनों की अलामात अलग अलग, तीनों का अला रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम अहबाब को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़ुनून मुफ़रज़ा में जो आज की क्लास है उसका उन्वान है जी खांसी। यहाँ हम ज़िक्र करेंगे सादा खांसी, काली खांसी और टीबी वाली, तप दिक वाली खांसी, तीनों का ज़िक्र कर देंगे इंशाल्लाह। तो सादा खांसी भी खुशक सरद हो सकती है, तर सरद हो सकती है, खुशक सरद हो सकती है, गर्म खुश्क हो सकती है। सर्दी वाली भी, खुश्की वाली भी और गर्मी वाली भी, सादा खुश्क अपना खांसी, ये चीज़ें हो सकती हैं। अब है जी काली खांसी, वो सिर्फ होती है सर्दी वाली नब्ज़ पे, और जो तप दिक यानी टीबी वाली खांसी होती है वो खुश्की वाली नब्ज़ पे होती है। तो इंशाल्लाह चाहे वो सादा खांसी हो, चाहे वो अपना टीबी वाली खांसी हो, काली खांसी हो, तो उनका ज़िक्र करेंगे इंशाल्लाह इसमें। तो जब सर्दी जिस्म में बढ़ जाए, रतूबात हलक में आना शुरू हो जाए, उल्टी की सी कैफियत पैदा हो जाए, सीने में जलन, नाक आँखों से पानी और चेहरा खांस खांस के सुर्ख हो जाए, जिस्म ठंडा, दिल डूबना, ये होता है सर्द नब्ज़ पे। अगर ये कफीतें हों, ज़ुबान सफ़ेद हो, छोटा पेशाब बार बार आ रहा हो, सफ़ेद रंग में आ रहा हो, तो ये अलामात, और साथ खांसी हो तो ये समझें कि आपको सर्दी वाली खांसी है। अब आ गई जी खुशक खांसी। रात को इसमें ज़्यादा शिद्दत आ जाएगी, खांस खांस के निकलेगा कुछ नहीं, बलगम गाढ़ी होगी तो बिल्कुल एक फुटकी की शक्ल में निकलेगा, गले में इंतहाई ज़्यादा ख़राश होगी। तो इस वजह से ये जो अलामात हैं ये खुश्की वाली होंगी। अब आ जाते हैं जी गर्मी वाली नब्ज़ पे, गर्म खुश्क नब्ज़ पे। और जो गर्मी वाली खांसी होती है वो गाढ़ी होती है, सीने में इंतहाई जकड़ी हुई होती है, ख़राज बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा हलक में, सीने में इंतहाई ज़्यादा जलन होती है और हम इसको कह सकते हैं जी जलनदार खांसी। ये जो गर्मी वाली होती है जो जलनदार खांसी होती है। अब तीनों खांसी, तीनों की अलामात अलग अलग, तीनों का इलाज अलग अलग होगा। तो क्या करेंगे जी, जो सर्दी वाले हैं इनको क्या करेंगे, 2 मलयन देंगे। 2 मलयन में क्या चीज़ें आती हैं जी, मगज़ करंजवा है, आंवला है 2-2 तोला, फटकड़ी बरियां कर लें 4 तोला, और हरड़ काली वो भी बरियां कर लें, वो 8 तोला। बाकी 3 शदीद है इसमें। 3 शदीद में चीज़ें आती हैं, लौंग तकरीबन आते हैं जी 10 ग्राम, जलवतरी 20 ग्राम और आएगी दालचीनी 30 ग्राम। अब मलयन 2 की तो बना लें, चने बराबर गोलियां। 3 शदीद में शहद डाल लें और इसकी मजून तैयार कर लें। तो 2 मलयन की 1 गोली सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम, और 1/4 चम्मच या आधी चम्मच 3 शदीद वाली जो मजून बनाई है उसकी सुबह दोपहर शाम, और साथ उसके आप चवारिश कमूनी इस्तेमाल करेंगे। तो ये कोशिश करें ये खुश्की वाले कावे से इस्तेमाल करें। खुश्क कावा कौन सा है, लौंग और दालचीनी का कावा, उससे इस्तेमाल करें। चाहे ये सादा खांसी होगी, चाहे ये अपना काली खांसी होगी, तो इंशाल्लाह ये बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। अब आ जाते हैं जी खुश्की वाली खांसी। चाहे ये सादा खांसी है, चाहे ये टीबी वाली खांसी है, तो इसके लिए क्या करेंगे, 4 मलयन लेंगे। 4 मलयन में जो चीज़ें आती हैं, अजवाइन देसी, राई और तेज़पात, ये 4-4 तोला, गंधक आंवला साथ डालेंगे 12 तोला, और
इसका जो सफ़ूफ तैयार होगा इनकी मिकदारें कम कर सकते हैं आप। अजवाइन, राई और तेज़पात एक एक तोला ले लें। तो बाकी आप जो गंधक आंवला सार है उसी वाले से उसकी मिकदार भी आप 3 तोला कर लें, तो ये आप काफ़ी होगा। और उसमें जितनी वो मिकदार बनी है उतना नमक डाल लें, नमक खुर्दनी। सुबह दोपहर शाम एक तो वो आप लें। आप कोशिश करें कि वो लें गुद्दी कावे से। गुद्दी कावा कौन सा है जी? अजवाइन, देसी और पुदीना का कावा, उससे आप लें। और रात को सुबह तो दोपहर कावे से लें, लेकिन शाम को आप लऊ ख्यार शंबर एक दवा मिलती है, आप पंसारी से ले लें या मेडिकल स्टोर से भी मिल जाती है, वहाँ से ले लें। तो 1 कप पानी गर्म करके 1 चम्मच उसकी डालें, हिलाएं और वो एक कावा सा तैयार हो जाएगा। वो भी आप रात को सोने से पहले वो इस्तेमाल करें, तो इंशाल्लाह वो जो बलगम होगी वो उसका अखराज होके खांसी ख़त्म हो जाएगी। अब अगर ये टीबी वाली खांसी है तो ये जो चीज़ें आपको 4 मलयन वाली बताई है, इसके साथ आप 6 त्रियाक का इस्तेमाल कर लें, 4 रत्ती की खुराक ले लें। अब 6 त्रियाक में चीज़ें आती हैं जी, 15 तोला हल्दी है, 1 तोला उसमें शीर मदार यानी आग का दूध है, उसका सूप बना के 4 रत्ती की खुराक आप वो भी इनको देते जाएं। तो इंशाल्लाह चाहे ये सादा खांसी होगी चाहे वो टीबी वाली खांसी होगी तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। अब आ जाते हैं जी गर्मी वाले जो लोग हैं, इनको क्या करें? इनको जी 6 मलयन दें। अब 6 मलयन में क्या चीज़ें आएंगी? सुहागा बरियां करके और मलट्ठी, ये दोनों 7-7 तोला होंगे। और इसमें शीर मदार यानी आग का दूध आप इसमें डालेंगे जी 6 ग्राम। और रेउंद खताई आप इसमें 4 तोला डाल के इसका सूप बना लें। और अगली चीज़ है जी 1 शदीद। 1 शदीद में जी कलमी शोरा आप इस्तेमाल करेंगे। कलमी शोरा 3 तोला, कलमी शोरा के अलावा जौ खार है वो 4 तोला और तुखम कासनी वो आप 5 तोला। इन चीज़ों का भी आप सफ़ूफ बना लें। अब 6 मलयन 1 ग्राम, 1 शदीद 1 ग्राम, दोनों को 1-1 ग्राम की खुराक आप ये इस्तेमाल करेंगे। साथ इनके इस्तेमाल करेंगे लौक सपस्तान, वो भी पंसारी से या मेडिकल स्टोर से ये लौक सपस्तान मिल जाता है। वो भी आप पानी थोड़ा सा गर्म करें, उसमें वो लौक 1 चम्मच डाल के लाएं तो वो एक कावा सा बन जाएगा। आप वो भी इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह इनकी जो गर्म लोगों की जो बलगम है वो जब निकलेगी तो इंशाल्लाह अलग तार हो जाएगा, तो खांसी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।